أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الصخلين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين ابو القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم اللہ الرحمن الرحیم لیو لائک علی ڈائی لائک حسین صلوات پڑھے محمد والا عزادارن امام حسین امام بارگاہ کی یہ دوسری مجلس ہے اس سلوگن کے اوپر اس نعرے کے اوپر کہ لیو لائک علی ڈائی لائک حسین بولنے میں سننے میں بڑا اچھا ہے زندگی کو گزارا یہ دعا بھی ہے ایکچولی اور دعا کرنا چاہیے کہ ہماری زندگی اس امام کی زندگی پر چلے اور جنہوں نے بھی کوشش کی نا وہ بڑے کامیاب ہوئے مکمل لائف کمپلیٹ لائف جس کو آپ بول سکتے ہیں وہ ہوئی ان کی لیکن پہلی چیز یہ ہے کہ کوشش کریں ٹرائی کریں یہ سوچ کے نہیں بیٹھے گئے یہاں پہ پاسبل نہیں ہے اس ملک میں مشکل ہے ہم کو اپنی طرح سے چل سکتے ہیں علی کی زندگی پہ ہم نہیں چل سکتے یہ فگر کو نکالنا ہے یہ سوچ کو نکالنا ہے یہ سوچ اگر ہمارے پاس سے نکل جائے نا ہر انسان کوشش کر سکتا ہے اور کوشش کرنے میں کوئی چیز امپاسبل نہیں ہے ہر چیز پاسبل ہو سکتی ہے امام یہ نہیں کہتا کہ تم آج کے سلمان بن جاؤ بن گئے بس کوئی اس منزل تک تو نہیں پہنچ سکتا کوئی میسم کی طرح مکمل نہیں بن سکتا لیکن کوشش تو کر سکتے نا ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے کوشش کرنا اپنا کام ہے منزل تک پہنچانا امام کا کام مقصد امام پہنچاتا ہے دیتا ہے ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہم گھر میں بیٹھ جائیں یہ ہو ہی نہیں سکتا آپ دنیا کی مثال لے لیں نا کوئی انسان کافی اچھا اگر کہیں ایک جگہ ٹرائی کر رہا جاب دوسری جگہ ٹرائی کر رہا ایسا نہیں کہ گھر میں بیٹھ جاتا کہ یار اب تو مجھے ملنا ہی نہیں ہے مجھے میرے پاس اتنی کوالیفیکیشن ہے لیکن مجھے نہیں مل رہی جاب ٹرائی تو مسلسل کرتا ہے نا کوئی شخص گھر میں بیٹھ کے زندگی نہیں گزارتا بہت ریئر کیسز ہیں وہ جو گھروں میں بیٹھے ہوئے مرد کو تو بیٹھنا بھی نہیں چاہیے کام کرنا چاہیے تو بہرحال ایک ٹاپک وہ الگ ہے لیکن کوئی گھر میں نہیں بیٹھتا ہر آدمی کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں کوشش کرتا اور اگر اچھی یہ جاب ہے تو اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتا اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتا بزنس اگر چھوٹا ہے تو چاہتا ہے کہ بڑا بزنس ہو جائے کوئی انسان پیچھے نہیں جانا چاہتا ہمیشہ آگے جانا چاہتا تو مولا بھی تو یہ کہہ رہے اور آپ مولا علی کے ماننے والے کرارن وغیرہ فرارن کے ماننے والے پیچھے ہٹنا نہیں ہے ہم کو مولا علی کے ماننے والے ہمیشہ آگے بڑھے دیکھیے کوشش آپ کرے ٹرائی کرے یہ سوچے کہ اس دور میں بھی ہم کو اس منزل تک ہم پہنچ سکتے ہیں جہاں آپ کا امام آپ کو دیکھنا چاہتا ہے سلمان جو ہے فرسٹ ڈے 10 درجے کے ایمان پہ نہیں پہنچے ابو ذر پہلے دن جیسی اسلام قبول کیا 9 درجے پہ نہیں تھے سلمان کی لائف ہی کتنی ہے رسول کے ساتھ 4 سال 5 سال میکسیمم 6 ایئرز 5 سال سے زیادہ نہیں جنگ خندق میں تو آئے تھے اس سے پہلے احد کے بعد آئے لیکن آتے ہی تھوڑی وہ 10 درجے پہ پہنچے لیکن کوشش کی 1-2 سال کے اندر منیت کی منزل میں پہنچ گیا سلمان ٹرائی کیے نا تو اس طرح آج ہم بھی تو ٹرائی کر سکتے ہیں اگر ہم اس طرح بیٹھ جائیں کہ ہم کو مولا علی کی زندگی میں نہیں چلنا ہے وہ تو بہت بڑی بات ہے بہت بڑی بات نہیں ہے تھوڑا سا آگے بڑھے تھوڑا سا آگے بڑھے ان چیزوں کو چھوڑے جس کو علی پسند نہیں کرتا
अगर ये जहन में है कि नहीं यार है कि करना ही करना है, वही करना है जो हमको पसंद है, सबसे पहले अपनी ख्वाहिशात को छोड़ो, गदीर के बाद फिर कोई ख्वाहिश हमारी नहीं है, ख्वाहिश वही है जो अल्लाह और रसूल की ख्वाहिश है। कालू बला कहा है वहां पे, अल्लाह के रसूल ने क्या लिया, वादा क्या लिया था कि क्या मैं तुम्हारे नफ्सों में तुमसे ज्यादा ताकत रखता हूं, सबने क्या कहा था, कालू बला बेशक। तो अब गदीर के बाद अपनी मर्जी नहीं है, जो मौलानी की मर्जी है वो मर्जी है, उस मर्जी में हमको चलना है। तो आप शिकागो में रहे या दुनिया के किसी हिस्से में रहे तक पहुंच। और इसीलिए मैंने इस चार दिन में उन हस्तियों का जिक्र के लिए मैंने चुना कि जिन्होंने इस पीरियड में, इस जमाने में अपने आप को मौला की जिंदगी जिंदगी पर चलाने की कोशिश की और वो कामयाब हुए, ये हमारे मर्जा है। बहुत बड़ी बात है दोस्तों आज के दौर में इस मंजिल तक पहुंचना। मर्जियत ये हमारा देश है, मर्जियत अगर हट जाए ना तो शियत खत्म हो जाए, वरना हमको मालूम क्या तखलीद क्या, ये अनकंडीशनल सरेंडर का नाम तखलीद है, बिल्कुल कोई कंडीशन नहीं है। अगर आपका मर्जा, आप जिसकी तखलीद में, अगर आपका मर्जा बोल दे कि आपको ये करना है तो आप पूछ जरूर सकते, मर्जा से सवाल जरूर कर सकते, सवाल मासूम से नहीं कर सकते, मासूम से सवाल नहीं कर सकते, मासूम बोल दे ये है तो है, वहां पर ये नहीं। अगर आज का दौर का शिया होता तो वो कम मासूम से भी कर ही लेता, शिकागो वाले नहीं करते लेकिन कर तो लेते, ये तो जरूर पूछते। मौला ये समझ में नहीं आ रहा, समझ में आना वो बड़ी बात है, अगर किसी शिया को समझ में आ जाए तो बहुत बड़ी बात है यार कि हमारे समझ में आ गया। इतनी आसानी से के साथ एतराज कर रहे, कहते मौलाना मैं कह रहा हूं ये चौदहवीं का चांद है, वेरी गुड, दो मुहर्रम का चांद है, मैं कह रहा हूं ये दो का चांद नजर आ रहा। बाबा एक चीज याद रखो, इस्लाम में दो का और एक का और चौदहवीं का चांद का कोई तस्वुर नहीं है, तस्वुर ही नहीं है। अगर कोई ये कहे कि आज मैं कह रहा हूं पहली का चांद है, इस्लाम में पहली का चांद भी नहीं है, इस्लाम में 29 या 30 का चांद है बस, या 29 या 30। अगर आप आके कहें मैं कह रहा हूं मेरा इल्म ये कह रहा है ये दूसरी का चांद होगा, आपका इल्म कह रहा होगा, इस्लाम का इल्म नहीं कह रहा, इस्लाम कहता है कि 29 का चांद देखो या 30 का चांद देखो, और उसमें कोई कंडीशन ही नहीं है। तो आप बड़े आसानी के साथ मर्जियत पर एतराज जो है ना, हमारा यह सबसे बड़ा एतराज है कि तखलीक जो है, तखलीक शुरू कब हुई, आज थोड़ी शुरू हुई, या 100 साल पहले शुरू हुई तकलीफ, या 500 साल पहले शुरू हुई, या 1000 साल पहले शुरू, कब शुरू हुई तकलीफ, हर इमाम के दौर में थी और अल्लाह के रसूल के जमाने, अल्लाह के रसूल के जमाने में किसने की थी तकलीफ, सब रसूल तो मासूम तो सामने, फिर तकलीफ क्या है। इस्लाम आया नया नया, प्लीज गौर से सुने कि तकलीफ का स्टार्ट कहां से हुई, तकलीफ आज जो बड़ा आराम से कहते हैं कि हमको तकलीद करना नहीं है, हम इमाम जमाना की तकलीद में, बाबा इमाम की तकलीद नहीं होती, इताअत होती है, समझे, इमाम की इताअत है, हुक्म है, इमाम के हुक्म को मानना है, ये मत बोला कि हमको तकलीद करना नहीं है, हम इमाम की तकलीद में, अरे वाह इमाम की कोई तकलीद करता है, इमाम की तकलीद नहीं है, इताअत है, वहां पर मानना है, हर बात को मानना है, अगर नहीं मानोगे तो दारे इस्लाम से खारिज हो जाओगे, वह इतना जरूरी है। तो कहते हैं हमको इमाम की तकलीफ नहीं, इताअत है, वहां पे हुक्म है, जो इमाम बोल रहे बस खत्म, वही है, अपनी मर्जी वहां नहीं चलती। तकलीफ जो पहली तकलीफ की गई जमीन पे इस्लाम आने के बाद, जो पहली तकलीफ थी, इस्लाम आया 5 साल का इस्लाम था मक्के में, काफिर मुशरिकीन हमला कर रहे थे, लोग मर रहे थे, ऐसी कुर्बानी हो रही थी, तो अल्लाह के रसूल ने जनाब जाफर तैयार को 70 मुसलमानों के साथ अफ्रीका भेज दिया था, हिजरत, पहली हिजरत इस्लाम आने के बाद, कहा कि चले जाओ और वहां जाकर अपनी जिंदगी बचाओ वरना यहां पे ये भी खत्म हो जाएंगे। जाफर तैयार 70 मुसलमानों को, 70 मुस्लिम्स को लेकर चले गए अफ्रीका में। अब तकरीब हम इसलिए करते हैं कि अगर कल मरने के बाद रोजे महशर अल्लाह आपसे पूछे कि तुमने वजू ऐसे क्यों किया, वजू में पानी ऐसे क्यों था, इसलिए कि वजू में 5 चीजें हैं ना,
जो वाजिब है, चेहरे का धोना, हाथ का धोना, मस्सा, ये वाजिब है। ये अगर आप नहीं करेंगे तो आपका वजू नहीं होता। जो वाजिब है, मेन चीज आपका क्या है, वजू है। अगर वजू नहीं है सही तो नमाज खत्म होगी, पूरी इबादत है। प्लीज गौर से सुना, दो तीन मिनट। लेकिन आज मसला क्लियर ही हो जाएगा, तकलीद हम क्यों करते हैं। तो कल अगर आपसे अल्लाह पूछे कि तुमने ये वजू, तुम्हारी कोई नमाज मेरे पास एक्सेप्ट नहीं हुई, तुमने वजू खराब किया है, कैसा किया तुमने ये वजू, पानी ऐसे क्यों डाला, पूरा चेहरा दफा, सर भी क्यों नहीं धो लिया, पैर अपने क्यों नहीं धोए, सब धो रहे थे तुम भी धो लेते, क्या कह रहा नहीं, यूं क्यों किया और इतना ड्राई रख के क्यों किया, सर के बालों में इतना ड्राई पे, दो उंगली पांच उंगली से क्यों किया, सर धोते कान तक लेके जाते, तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि अगर अल्लाह इस्लाम में ये कहता है, नहीं इस्लाम ये नहीं कहता, अल्लाह पूछेगा तुमने रसूल को देखा करते हुए, 2012 का शिया बोल सकता कि क्या मैंने मौला अली को देखा या रसूल को देखा, इमाम हसन को, किसी इमाम को हमने देखा है, हमने किसी को भी नहीं देखा, तो फिर हम ये वजू कैसे कर रहे हैं, किसने बताया आपको ये वजू करना, जो बेसिक चीज है, मैं पूरी डिटेल में नहीं जा रहा, सब बेसिक चीज बता रहा कि एक वजू सही है तो पूरी इबादतें सही हो जाएंगी, इसलिए कह रहा नमाज रोजा कुछ भी नहीं होगा अगर वजू सही नहीं है तो कहा तुमने किया क्यों ऐसा, तो हमारे पास जवाब क्या, आज का शिया बोलेगा क्या कि हम क्या मौला को देखा, हमने रसूल को देखा, किसी इमाम को नहीं देखा, तो उस वक्त हम कहेंगे कि हमने आगा मिसाल के तौर पे आगा शिस्तानी ने कहा इसीलिए हमने किया। एक सलात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, बाबा से बलन सलवात पढ़े, अल्लाह तो आप कहेंगे कि आगा शिस्तानी ने कहा इसीलिए हमने ऐसा वजू किया, तो हमारा वजू सिर्फ वजू नहीं, हमारी पूरी इबादत है। कौन कबूल करवा रहा है, हमारा मर्जा, मर्जा को पूछा जाएगा कि तुमने कैसे किया था, वो जवाब देगा। तो एग्जैक्टली यही चीज है, पहली चीज, जो कुछ आपकी इबादतें कबूल हो रही है, आप तो शुक्र अदा करें कि आपकी इबादतों को कोई कबूल कराने वाला है, हमारी सारी इबादतों को कोई कबूल कराने वाला है। अब हम बच जाएंगे वो पकड़े गए, अगर गलत है तो सजा मर्जा को होगी, आपको नहीं, इसलिए कि आप कह रहे हैं मैंने उसको फॉलो किया। तो पहली तकलीफ हुई कैसे, अब सुने, जब जनाब जाफर तैयार अफ्रीका गए, अफ्रीका में जाकर उन्होंने 14 वर्ष या 15 वर्ष, 15 ईयर्स या 14 ईयर्स या 13 ईयर्स वो वहां रहे, वो 13 साल 13 ईयर्स जो उन्होंने प्रीच किया, तबलीग की, इस्लाम का प्रोपोगेशन किया, इस्लाम का हर तरफ फैलाया, कई हजार मुसलमान हुए उन 13 वर्ष में, जो मुसलमान हुए उन्होंने नमाजें भी पढ़ी और उन्होंने रोजे भी रखे, इसलिए कि रोजे का जो हुक्म आया था वो 2 हिजरी में आया था, जब इमाम हसन अली इस्लाम की, उससे पहले रोजे वाजिब नहीं थे, तो जब रोजे का यहां हुक्म आया तो यहां अफ्रीका में इत्तला दी गई कि रोजा ऐसा रखना चाहिए, इस वक्त खोलना चाहिए, इस वक्त बंद करना चाहिए, तो वहां पे लोगों ने रोजे रखे, जितने इस्लाम के कानून हैं वो पूरे अफ्रीका में भेजे गए पैगाम, और जाफर तैयार ने उनको तबलीग की, वहां जितने लोग मुसलमान हुए, रोजा रखे, इबादतें की, तो वो किसको देख के कर रहे थे, वो रसूल को देख के नहीं कर रहे थे, वो जाफर को देख के कर रहे थे, जाफर को देख के करें, वहां पे जो मरा उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा क्या कि हमने जाफर तैयार जैसे बताया वैसे हमने अमल किया, तो एक बात कंफर्म हो गई कि उनकी भी इबादत जाफर तैयार की बताई हुई चीजों पे अमल हुआ, उन्होंने भी रसूल को नहीं देखा, तो पहली तखलीक की जो बुनियाद पड़ी वो जाफर तैयार के थ्रू पड़ी, और उस रसूल के जमाने से उसके बाद हर इमाम के दौर में इमाम लोगों को तबलीग करते थे, बताते थे, मुख्तलिफ शहरों में भेजते थे, और वहां पर जो भी मसलों पर अमल करता था वो इसको देख के अमल करता था, इमाम को देख के अमल नहीं करता था। ऐसे खरनी पूरी जिंदगी किसकी तकलीफ में रहा, रसूल को तो देखा ही नहीं, और अल्लाह का रसूल कहता है जो ओस हमारा दोस्त है, मेरा भाई है, ओस कैसा रहा, रसूल को देख के उसने इबादत की, वो अहकाम पे क्या तोड़ रहा, ओस ने जिसको तबलीग की वो लोग ओस को देख के बचे, तो दोस्तों तकलीफ आज की नहीं है। और एक मर्जा आज जो फतवा देता है वो देता कैसे, एक फतवा देने के लिए
6,500 कुरान की आयतें जहन में रहती हैं, 6,500 पूरी हदीसें, हमारी हदीसों की किताबें जो है, मैंने कल कहा कि उसूल काफी में 16,500 हदीसें, मल्ला याजरुल फखी शेख सदोक की किताब जो दूसरा मर्जा है हमारा, शेख सदोक आज उनका जिक्र आएगा, उनकी किताब तहजीब और इत्तेसार, ये चार बड़ी किताबें हमारी हदीसों की, जिसमें हजारों हदीसें मौजूद है। हदीस क्या? सेइंग्स ऑफ मासूमीन, सेइंग्स ऑफ रसूल, ये पूरे हदीसों को जहन में रखना, 6,500 आयतें जहन में रखना, पूरे वो रावी जो नरेटर्स थे कि जिनकी जरिए ये हदीस आई, उनके पूरे खानदान को जहन में रखना, ये तीन चीजों को याद रखना। उसके बाद इनसे पहले जो उलमा जैसे आगा शिशानी कोई फतवा दे रहे, ये तीन चीजों को जहन में रखते, 6,500 आयतों को रखते हैं, पूरे हदीसों को जहन में रखते हैं, उसके बाद पूरे हदीस लिखने वालों के खानदान को, उनकी सदाकत को जहन में रखते। चौथी चीज, वो तमाम बड़े उलमा इनसे पहले जो 1200 साल में जितने मर्जाओं ने इस मसले के ऊपर फतवा दिया, उनके पूरे मसलों को जहन में रखकर उसके बाद एक फतवा देते, एक फतवा, एक नमाज का मिसाल के तौर पर फतवा, तो इतना पढ़ने के बाद फतवा दे रहा, हम आसानी से कहते हमारी समझ में नहीं आता। इतने चीजों को जाहिल नहीं है, जितने चीजों को जहन में रखकर वो फतवा दे रहे, हम कितनी आसानी से कहते कि हमारे समझ में नहीं आता। इसीलिए कहा कि एक मर्जा पे एतराज करना ऐसे जैसा इमाम पे तुम एतराज करो, मजाक नहीं है। इन उलमा की जिंदगी को देखें कि इन्होंने कैसी कुर्बानी दी। दोस्तों, आज हम कोई चीज नहीं देते, हम इस्लाम के लिए हम कर क्या रहे, हमारी फिक्र क्या है, हम सोच रहे क्या? अगर यकीन करें, जरा सा अगर इंसान आगे बढ़े ना, उसको एहसास होगा कि इस्लाम क्या चीज है। इन उलमा ने अपनी पूरी जिंदगी को डिवोट कर दिया इस्लाम के खातिर। गैबत इमाम में मजाक नहीं था, और ऐसे हालात में कि जब तलवार चल रही है, ऐसे हालात में जहां मौलाना का नाम नहीं ले सकते, ऐसे हालात में अपने बच्चों का भी ख्याल रखना, अपने माल को भी खर्च करना, अपने वक्त को भी निकालना, इनको भी हासिल करना, और एक फतवा देना और किताबों में हदीसों को लिखना, यह मजाक नहीं था। याकूब खुलैनी की पूरी जिंदगी, 75 ईयर्स की जिंदगी में सिर्फ उन्होंने एक किताब के पीछे 18 साल खत्म किए, दूसरी किताबों के पीछे किसी के 5 साल, किसी के साथ 10 साल, पूरी लाइफ को डिवोट कर दिया था इस्लाम के खातिर। इसलिए कि वो जो पीरियड था, जिस पीरियड में याकूब खुलैनी ने काम किया, वो जमाना है जो तीसरे नायक हुसैन इब्ने रौ, जिनके जरिए आप 15 शाबान का अरीजा भेजते, वो इमाम की गैबत सुगरा का जमाना, उस जमाने में दो नायक मौजूद है। उसके बाद याकूब खुलैनी का वो हिस्सा है कि जिन्होंने पूरी जिंदगी को इस हदीसों को, किताबों को जमा करके 329 हिजरी 15 शाबान के करीब इनका इंतकाल हुआ। जब इनका इंतकाल हुआ और इनको दफन किया गया बगदाद में, जब आप जाए ज्यादों पर तो साउथ बगदाद में, जब काजमैन से आप न्यू बगदाद की तरफ जाते, वो फ्लाईओवर है, उसके साउथ साइड पे आज इनका बहुत बड़ा मजार है। आज से 200 साल पहले इनकी खबर वहां पे, जो बनी अब्बास की हुकूमत थी, उस हुकूमत का जो किंग था, जो रहबर था, जो गवर्नर था, उसने कहा कि मौला के पास काजमैन में ये लोग क्यों जाकर ज्यारत करते, इतना साल हो गए इनको शहीद मर के, अब क्या है इनके पास? तो लोग वहां पे जो तखिया में लोग थे, जो अपने मजहब को छुपाए हुए थे, उन लोगों ने कहा कि नहीं, इनका शिया अकीदा ये है कि इमाम तो बहुत बड़ी बात है, इनके उलमा जो है इनका जिस्म भी बाकी रहता है। 1100 साल के बाद तारीख का अजीब वाकया है, 1100 ईयर्स के बाद दोस्तों, जब इनकी खबर खोली गई तो इनका कफन वैसी था, इनकी दाढ़ी पे जो गुस्ल का पानी था वो मौजूद था। लिव लाइक अली, आसान है सुनना, 1100 साल 1100 ईयर्स के बाद इनकी बॉडी इंटैक्ट थी, खाली बॉडी नहीं थी, कफन भी था, वो कपड़ा भी था, मामूली कॉटन का कपड़ा, वो भी मैला नहीं हुआ। उसके साथ एक और मोजिजा देखें, जो मोजिजा मासूम के साथ होता है, मासूम के साथ,
मासूम के साथ, इनकी बॉडी के साथ एक छोटे से बच्चे की भी मैयत थी, वो भी बची हुई थी। ये सिफत मासूम की है कि अगर कोई जवार में आ जाए तो वो बच जाए। ये सिफत मासूम की है कि करबला के हुदूद में कोई आ जाए तो वो बच जाता। लेकिन अगर इस्लाम के लिए काम करोगे तो इमाम अपने गुलामों को भी ये स्टेज तक पहुंचाता है। आप समझ रहे मेरी बात? अगर काम करेंगे, एतराज करोगे तो कुछ नहीं मिलने वाला है। सबसे पहले एतराज करना छोड़ो उन उलमा के ऊपर के जिनके बारे में हम कुछ नहीं जानते। अब आप ये बोलिए कि यार जब जाते हैं कोई खुदा ना खास्ता कोई बीमार होता है, डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर जब बोलता है कि यार तुम्हारे जिस्म के अंदर ये बीमारी है, कैसा सर झुका के बिल्कुल रिलीजियसली बैठ के सुनते? किसी के सामने नहीं सुनते। जो शख्स हमेशा सर उठा के शिकागो में घूमता था, पैसे का इतना गुरूर, इतना गुरूर कि कभी किसी की बात ही नहीं सुनता, किसी महफिल में आता नहीं, अगर कोई सलाम भी करता तो सिर्फ सर हिलाता, इसलिए कि हाथ इतने वजन हो गए कि हाथ थोड़ी उठा सकता। पैसे का वजन इतना है हाथों में कि उठा नहीं सकता, बस खाली सर हिला दे, वही बड़ी बात है कि उसने सर हिला दिया। लेकिन डॉक्टर के सामने जब बैठा, उसने कहा यार तुम्हारे जिस्म में तो ये चीजें, ऐसा सर झुका के उसके सामने बैठ गया, जबकि वो आपके मजहब का भी नहीं है, गैर मजहब का, जो बोल रहा रिलीजियसली एक्सेप्ट कर रहे, मुकम्मल उसकी तकलीफ में चले गए, टोटल सरेंडर उसके सामने। वो बोलता है तुमको मैं तुम्हारे जिस्म को चीर दूंगा, तुम्हारे जिस्म को फाड़ दूंगा, कहता प्लीज कर दो लेकिन मुझे बचा लो, बचा लो मुझे। हर चीज एक्सेप्ट कर रही उसकी, जब आपको कुछ नहीं मालूम है, हर चीज भाई तू जिंदगी दे दे, किस जिंदगी की भीख मांग रहे? 60-70 साल वाली? तुम्हारा मर्जा तुम्हें अबदी जिंदगी दे रहा है। मैं क्या कह रहा, मर्जा जो लाइफ देता ना वो हमेशा एटर्नल लाइफ देता है, मर्जा वो लाइफ दे रहा आपको। आप उसकी बात समझ में नहीं आ रही, ये इंटरनेट के इस्लाम को छोड़ दो, इस्लाम इंटरनेट से मत लो, इंटरनेट बेहतरीन चीज है, मैं उसको मना नहीं कर रहा, लेकिन यह मतलब नहीं है कि थोड़ा सा इंटरनेट का इस्लाम लेकर ड्राइंग रूम में बैठ के फतवे देने लगे। भाई मुझे मालूम शिकागो में नहीं कहते, लेकिन एक आम बात कर रहा, अपने ड्राइंग रूम टॉक्स को बंद करो बाबा, बंद करो, चेक करो, बोल क्या रहे हो, मर्जा पे बोल रहे हो, इंटरनेट का इस्लाम नहीं है, पढ़ो किताब, पढ़ो पढ़ के लो, थोड़ा सा इस्लाम ये सबसे ज्यादा नुकसान है। थोड़ा सा इल्म अगर किसी के पास आ जाए वो सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाता है, वो अगर अपने आप को आलिम समझने लगे, और कभी भी अपने आप को आलिम समझो ही मत। वो हम बड़े बड़े हमारे मर्जा उतनी पोजीशन पे पहुंचने के बाद भी कहते हैं हम तालिब इल्म है, हम स्टूडेंट है, ये जरूरी नहीं है यहां का थोड़ा सा इस्लाम लेकर आप बोलने लगो। ये अगर ऐसा बोलने लगो तो जो आजकल सो कॉल्ड उलमा आ गए ना वो ऐसी है, मैं कल की घरों की मजलिसों में बोलूंगा इनके बारे में, यहां मिंबर से नहीं, यहां से नहीं बोलता, ये मजलिस लाइव जा रही है। मैं भी बड़ी इतिहास से पढ़ा, मुझे भी मालूम हो गया कौन सी जाती है कौन सी नहीं जाती है, कहां बोलना है कहां नहीं बोलना, इनको सलात पड़े मोहम्मद वाले। इसलिए कि इतने कान हमारे भी पके हुए हैं ना, कभी भी याद रखे। मैं कल भी मैंने कहा, आज फिर वो जुमला रिपीट कर रहा कि हमेशा चेक करो कि आलिम क्या है, कि जो मजहब को बिल्कुल खिलौना बनाए हुए है ना, ये उलमा, इनकी तरफ से हमारे उलमा बदनाम हो रहे, इनकी वजह से। हमारा आलिम ऐसा नहीं है, हमारा मर्जा ऐसा नहीं है। अगर हमारे मर्जाओं को देखना है तो बहजत को देखो, रूहुल्लाह को देखो, सिस्तानी को देखो, आलाज खुरी को देखो, ये है हमारे उलमा, रजाइबुल पैगानी को देखो, अराकी को देखो, इनको देखो। ये नहीं है कि जो इस्लाम को खत्म कर रहे, और हमारा कोई आलिम ऐसा नहीं है। हर आलिम के दिल में विलायत अली ऐसी भरी हुई है जो हमारे पास नहीं। ये जो उलमा है ना, ये सोकाल्ड है, ये उलमा सू है। आप सुन लिया आपने आसानी से सू, इसका मतलब आपने भी एक्सेप्ट कर लिया।
ये उलमा सुने ये लोग नुकसान कर जाएंगे, तो हमेशा चेक करोगे किसके पीछे जा रहे हो, क्या हाँ कर रहे हो। बहरहाल मेरी वो टॉपिक नहीं है, घरों की टॉपिक है वो, घरों की मजलिसों की। तो बहरहाल कल लेकिन टेप कोई नहीं करना। तो बहरहाल गुल पैदा नहीं उनके बाद, कुलैनी के बाद, इसलिए कि यह भी जरूरी है कि हमारी यूथ को बताया जाए कि कौन सही है कौन गलत है, कि किसके पीछे जाना है किसके पीछे नहीं जाना है। इसीलिए जरूरी, इसीलिए बनने वाला हूं कि हमारी यूथ को पता चले, ऐसा नहीं कि मुल्ताना खजा गुमराह हो जाए। इसलिए जैसे शैतान ने दुनिया को सजा के पेश किया ना, तो ये लोग भी सजा के पेश करे। इनके पास शॉर्टकट इस्लाम है, शॉर्टकट आजादारी है, तो ये शॉर्टकट आजादारी नहीं है। आजादारी 2 महीने 8 दिन की है, आजादारी 8-10 दिन की नहीं होती। और आजादारी के बारे में यह कहा गया कि हर दिन आशूरा है और हर जमीन करवाला है। लब्बैक या हुसैन जो है ना, वो सिर्फ आशूरे तक बोलना नहीं है, 365 दिन बोलना है, 24/7 बोलना है। लब्बैक या हुसैन क्या चीज है, इंशाल्लाह बोलूंगा कल से। याकूब कुलैनी के बाद का जो पीरियड है वो हुसैन इब्ने बाबी खुम्मी, दोस्तों ये वो पर्सनैलिटी है, ये वो हस्ती है कि जिसको 11वें इमाम ने खत लिखा था और लिख के कहा था कि हुसैन घबराते क्यों हो, अल्लाह तुमको एक बेटा अता करेगा। आप देखेंगे बेटे की बशारत इमाम दे रहा, दो बेटे तुम्हें अता करे, एक का नाम तुम मोहम्मद रखना, एक का नाम हसन रखना। आप इमेजिन करें कि इमाम बोल रहा कि मैं अल्लाह तुमको दो बेटे देगा, ये नाम रखना। इनके पास दो बेटे पैदा हुए, एक का नाम मोहम्मद रखा जो आगे चल के सदूख बने। क्या हस्ती है दोस्तों, क्या हस्ती है सदूख की। शेख सदूख उस हस्ती का नाम है कि जो जमाने के इमाम की दुआ से पैदा हुए, जिनका नाम इमाम ने रखा। आप सोचे कि क्या हस्ती होगी जिसका नाम इमाम रखता है, जिससे 4-5 मरतबा मुलाकात करते हैं इमाम, जिनकी बड़ी मशहूर किताब। एक जमाना ऐसा आ गया था गैबत का कि सारे लोग परेशान थे कि इतनी लंबी एज कैसा हो गई इमाम की। ये इन्होंने ख्वाब में देखा कि खाने काबा के पास ये खड़े हुए, अल्लाह हमको भी ज़ियारत नसीब हो इंशाअल्लाह, हजर अस्वद के पास है। ख्वाब में देख रहे हैं कि इनकी पुश्त पे एक हाथ आया, पलट कर देखा तो फर्जंद जहरा है। सलाम करके कहा कि ए मोहम्मद, अब मोहब्बत देखे इमाम की, ए मोहम्मद तुम तो हमारी दुआ से पैदा हुए। इमाम बोले कि ए मोहम्मद तुम तो मेरी दुआ से पैदा हुए और तुम क्यों घबराते हो, तुम उठो और एक हमारे लिए किताब लिख। इमाम ख्वाहिश कर रहा कि तुम हमारे लिए किताब लिखो। सदूक के माने सच बोलने के, इनका टाइटल था सदूक। तो एक बात तो कंफर्म हो गई, अली वाले सिर्फ सच बोलते, अली वाले झूठ नहीं बोलते। ये भी एक मैसेज देना था। लोग कहते हैं मौलाना बिजनेस में थोड़ा तो चलता है ना, ये जो थोड़ा है ना इसकी एंड नहीं है, थोड़ा तो चलता है ना मौलाना। बिजनेस में बगैर झूठ बोले बिजनेस करेंगे कैसा, आपको पता ही नहीं। बगैर झूठ बोले तो कोई कर ही नहीं सकता बिजनेस। मैंने कहा इमाम को मालूम ही नहीं था एक जमाना आने वाला है जो बिजनेस में झूठ बोलना ही बोलना है। अब एक चीज याद रखो, जब झूठ बोलोगे तो घर तुम्हारे रिस्क की बरकत चली जाएगी, बिजनेस की बरकत चली। आज बिजनेस नहीं चल रहा ना, बड़े बड़े बिजनेसेस हैं लेकिन नहीं चल रहा, इसलिए झूठ बोला है। मौलाली का चाहने वाला झूठ नहीं बोलता, तुम सिद्दीक अकबर के मानने वाले हो। अली अगर भरोसा हो खल के ऊपर तो तुम झूठ कभी नहीं बोलोगे। मौलाली के जुमले को हमेशा याद रखना जहन में, अल्लाह पे भरोसा, तवक्कुल्ला, इमाम पे भरोसा। इमाम ने कहा किससे सीखो मालूम भरोसा कल के ऊपर, परिंदों से सीखो। आप समझे मौला ने क्या कह दिया, बर्ड्स, परिंदे, परिंदों से सीखो। कैसे कहा, वो रिस्क को लेके आज जाते, उनको फिक्र ही नहीं कि कल क्या होगा, उनको पता है कि कल बैठा हुआ है रिस्क देगा। परिंदों से सीखो, जानवर से सीखो यार, जानवर से सीखो। ट्रस्ट क्या चीज है, हम बैंक बैलेंस बढ़ाते जा रहे, हमारी रिस्क खत्म ही नहीं होती, कभी नहीं होती। और फिर उसके बाद भी हमेशा यह कहना कि यार कुछ नहीं है, जो रखा हो वो किसका है। कमी ये जो है ना और बरकत खत्म करता। बहरहाल वो टॉपिक अलग है। तो शेख सदूख, इनका नाम मोहम्मद और ये सच बोलने वाले थे। इतनी जहानत, इतना जहीन, इतना इंटेलिजेंट था ये शख्स कि इनकी जहानत पूरे अरब में छा गई थी। हर आदमी बोलता अच्छा तुम वही हो कि जो इमाम की दुआ से पैदा हो गए।
इनकी ज़हनत का आलम देखो कि अब गौर से सुनना प्लीज, ये मैसेज मेरी मां बहने भी सुने गौर से। ये मदरसे में गए, जब जाके उन स्टूडेंट थे स्कूल में, जब छोटे थे, जब स्कूल में जा रहे थे दीनी स्कूल में, तो वापस आके कहने लगे, मां जो भी ये पढ़ाते हैं ना, जो सर, जो उस वक्त के जो मर्जा, उस वक्त के जो उलमा थे जो पढ़ाते हैं, हमारे जहन में ऐसा लगता है कि पहले से है। आप समझे, पहले से है, ऐसा लगता है कि हम पढ़े पढ़ चुके हैं ये सबक। ये बात क्या है? तो मां ने कहा कि बेटा जब तुम मेरे शिकम में थे, मेरे पेट में थे, जब तुम्हारी प्रेगनेंसी थी 7-8 मंथ्स के जब तुम थे, तो मैं तुम्हारे बाप के दर्श में जाती थी, तो जो तुम्हारा बाप पढ़ाता था वो सुनती थी, वो खुद नहीं सुनती, बच्चा भी जो पेट के अंदर है वो भी सुनता था। आज बड़े रिलीजियसली अगर बच्चा पैदा हो तो अजान और अकामत तो जरूर देते, कितना ही मॉडर्न शिया हो जो किसी को नहीं मानता, लेकिन अजान अकामत जरूर देगा। पहली आवाज तो सुना दी, मां घर को लेकर आई, अब क्या सुनाया? सबसे पहले अपने बच्चे चेक करो कि जब घर लाकर मासूम बच्चों पे जुल्म कर रहे हो, उनको वो सुना रहे हो जो इस्लाम मना करता, जिसकी वजह से आज तो हमारे औलाद, हमारे यूथ, हमारा जनरेशन जो खराब हो रहा है, उसका रीजन क्या है कि घर लाने के बाद आपने सुनाया क्या? मैं क्या कह रहा आपसे, दे दी वहां तो खामत दे दी, घर आने के बाद अब वही सुना जो हम सुन रहे हैं, खूबसूरत म्यूजिक से वेलकम हो रहा है घर का, न्यूबॉर्न बेबी आ गई, बड़े पार्टी हुई। पार्टी करना हराम नहीं है, इस्लाम मना नहीं करता, जरूर करे, लेकिन पार्टी वो करे, वो सेलिब्रेशन करे जो इस्लाम चाहता है। इस्लाम के फ्रेम के अंदर अगर पार्टी कर रहे हो तो तुम्हारा बच्चा फिर सदूख निकलेगा। अगर तुम चेक नहीं करते प्लीज, मेरी उन लड़कियों से, उन फैमिली से रिक्वेस्ट है कि बच्चों को एक नेमत अल्लाह ने दी, ब्लेसिंग दी तुमको, घर लाकर क्या सुनाया? बेहतरीन म्यूजिक चल रही है, खूबसूरत, और जब चली तो खुद भी सुना, बच्चे ने भी सुना। आजकल इसलिए छोटे बच्चे भी हाथों को हिलाते हैं जब म्यूजिक चलती है, क्यों हिला रहे हैं? इसलिए आपने आदत डाल दी। पहला जो लुकमा गया मच्छे के पेट में वो क्या गया? आप सोच रहे हैं ये क्या कह रहा मैं आपसे? आज जो औलाद खराब हो रही, दोस्तों याद रखो, सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट तुम्हारी औलाद है। हर मां को चाहिए कि अपनी औलाद को वो तरबियत दे के जो इस्लाम चाहता है। बहरहाल वो तरबियत औलाद का टॉपिक अलग है। तो शेख है सदो की मां ने कहा कि बेटा जब तुम मेरे शिकम में थे तो हम जाकर सुनते थे, तो वही बच्चा सुन रहा। शेख सदूक ने जब इमाम को देखा ख्वाब में, उसके बाद उन्होंने फिर लिखा किताब, उठे उठ के किताब लिखी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बुक है, कराची में इसका उर्दू में तर्जुमा हुआ। मेरी ख्वाहिश है कि आप जरूर पढ़े, जरूर पढ़े। इस किताब का नाम है इत्माम दीन और इत्माम नेमा। यह शेख सदूक की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बुक है जो इमाम के ऊपर इन्होंने लिखी, पूरी दलाइल के साथ के कैसा इमाम जिंदा है और कैसा जहूर करेगा। बहुत अच्छी किताब है। उसके बाद इन्होंने एक इलल शराय किताब लिखी, ये भी बड़ी उर्दू में तर्जुमा पाकिस्तान में हो गया। ये वो किताब है दोस्तों कि इसमें उन्होंने हर चीज की लॉजिक बताई। मिसाल के तौर पे आप चेहरा वजू में मुंह धोते, चेहरे पे पानी डालते तो क्यों डालते? हाथ को ऐसे धोते तो क्यों धोते? सफा मवा में 7 चक्कर लगाए वाई क्यों करते? खाने कबा के 7 चक्कर लगाते क्यों करते? हर इस्लाम के हुक्म की शरा लिखी है इसमें। इलल शरा किताब है, एक्स्ट्रॉर्डनरी शेख सदूक की, वो 1200 साल की किताब, और आज भी उस किताब का इंग्लिश में उर्दू में तर्जुमा हो गया। आई डोंट नो इंग्लिश में हुआ या नहीं हुआ, लेकिन ये हर घर में रहना चाहिए। रीजनिंग दी है कि क्या रीजन है जो इस्लाम के ये अहकाम है हम क्यों करते। उसके बाद शेख सदूक की एक मुकम्मल किताब है मुनाजिरों की, डिबेट्स की, जो उन्होंने दुश्मनान दीन से किया और कितना उन्होंने इस्लाम को प्रोपोगेट किया। सिर्फ इस्लाम को नहीं, मुसलमानों से भी किया, मुसलमानों को जो शिया किया, मौला की मोहब्बत की तरफ, विलायत की तरफ लाया। ये इनकी किताब है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बुक। इनके बारे में ये है कि 150 बुक्स का राइटर था,
चौथी सदी का यह मुजद्दिद था। मुजद्दिद उसको कहते कि जिसने जिंदगी दी है इस्लाम को, नई लाइफ दी है इस्लाम को। हमारे 12 ऐसे 14 ऐसे मुश्तहिदीन हैं कि जिनको हर सदी में मुजद्दिद कहा गया। मुजद्दिद यानी नई लाइफ देने वाला, नई जिंदगी देने वाला। अगर ये नहीं होता तो इस्लाम खत्म हो जाता। तो 4th century का शेख है सदूक को हर अहले सुन्नत के आलिम ने लिखा कि अगर यह शख्स नहीं होता 4th सदी में 3rd सदी में तो इस्लाम खत्म होता। इसने शीयत के परचम को लहराया, इसने शीयत को मजबूत किया। उस वक्त का सबसे बड़ा हमारा रहबर, 150 किताबों का राइटर, जब शेख हसनू आज ईरान में तेहरान में शाह अब्दुल अजीम इमामजादा शाह अब्दुल अजीम का जो मजार है वहां पर ये दफन है। अफसोस से कह रहा, हम इमामजादे की ज्यारत को तो जाते लेकिन किसी ये तौफीक नहीं होती कि इस मर्जे की ज्यारत को जाए, इसकी खबर पे जाए कि जिसने हमको शीयत का पैगाम हम तक पहुंचाया। इसके बारे में भी यह है कि रहबर का इंखलाब आने के बाद शेख सदूक क्या नया मजार बना है। शेख सदूक के बारे में भी यह है कि इनकी मैयत 1100 या 1200 साल के बाद जो दाढ़ी के ऊपर जो खिजाब था यानी मेहंदी थी उसका रंग नहीं गया था। यह है शेख सदूक। शेख सदूक के बाद का पीरियड है शेख मुफीद। मैं तेजी से लेके, अगर मैं भी जब इनपे पढ़ता हूं तो एक एक मजलिस मुकम्मल एक एक मर्जा पे होती है, लेकिन 4 दिनों की टॉपिक नहीं है। लेकिन सिर्फ एक अवेयरनेस आने के लिए मैं ब्रीफ लाइन खींचना चाहता कि हमारे यूथ में वो जज्बा पैदा हो जाए कि हमारे उलमा की इज्जत, हमारे मर्जाओं की इज्जत, हमको पता चले कि यह शियत हम तक आई कैसा। अब सलात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इनके बाद का पीरियड है शेख मुफीद का। यह तो एक अजीब पर्सनैलिटी है। अल्लाह हमको काजमैन की ज़ियारत नसीब करेंगे। जब जाना काजमैन ना, ये हरम के अंदर दफन है। हरम के अंदर शेख मुफीद, ये वो शख्सियत है कि हमारा आलिम देखें कैसा होता है। एक इनकी जिंदगी का पहला छोटा सा वाकया। इनकी एज थी 17-18 साल। अच्छा, ये वही मर्जा है कि जिसको इमाम ने सलाम किया और इमाम का जुमला आज भी इनकी खबर के ऊपर शेर वो अशार लिखे हुए काजमैन में। जब जाना काजमैन तो जाकर देखना, 6 अशार शेर है इनकी खबर मुबारक पे लिखे हुए। इनके इंतकाल के वक्त इमाम ने कहा, ये मेरा भाई था जो चला गया। आप सोचे सैयद नहीं है, शेख है, लेकिन ऐसी पर्सनैलिटी कि फर्जंद जहरा का है, ये मेरा भाई था। ये वो शेख है, वो शेख है दोस्तों, सैयद ज्यादा नहीं है। ये वो शेख है कि जिसके ख्वाब में मादर हुसैन आए। आप इमेजिन करें, इमेजिन करें, मुकम्मल हिजाब में। ये वो शेख है कि जिसने बचपना इमाम हसन इमाम हुसैन का ख्वाब में देखा। आप इमेजिन करें क्या हाल होगा, क्या मर्जी है, ये क्या शख्सियत है। इनकी जिंदगी का मशहूर छोटा सा वाकया। नए स्टूडेंट थे, 12-18 साल का एज है, 17 या 18, गौर से सुनना, 17-18 साल का सिन है, एज है। पहली दफा इस्लामिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, बगदाद में शिया मदरसे में ज्वाइन किया। जैसे ही ज्वाइन किया, मालूम किया कि पूरे बगदाद इराक, गौर से सुनिए, पूरे बगदाद इराक में सबसे बड़ा मदरसा इस्लाम का किसका है। तो कहा कि अहले सुन्नत का बहुत बड़ा आलिम है अब्दुल्लाह बगदादी, उसका नाम है, वो उसका मदरसा चलता है, स्कूल चलता है, जिसमें 10,000 के स्टूडेंट्स हैं। इन्होंने अपने जो इनके सर थे, इनसे कहा, प्रिंसिपल जो थे उस अपने शिया मदरसे के, कि क्या आपका इजाजत है कि मैं वो मदरसे में भी जाके पढ़ू, वहां पर भी पढ़ू और आपके पास भी पढ़ू। उन्होंने कहा जरूर पढ़ू। तो हमारा आलिम जो है शुरू से खाली शिया फिक नहीं पढ़ता था, दूसरी फिर भी पढ़ता था, इसलिए कि जब दूसरों का पढ़ेंगे तो पता चलेगा ना कि क्या चीज है। दूसरों की फिक्र भी जाके पढ़ते, दूसरे मदरसे में जाके, मुसलमानों के उस फिक्र मदरसे में जाके अब्दुल्लाह बगदादी के पास एडमिशन ले लिया। पहला दिन, फर्स्ट डे एडमिशन लिया, 10,000 स्टूडेंट्स बैठे हुए। उस जमाने में ना माइक का सिस्टम है ना कुछ, वो वहां से तकरीर कर रहा, पीछे वाले बैठे हैं, जो सुनना है वो सुन रहा, इसलिए कि दूसरे मजहब में इंटरेस्ट का है। वो जैसे चल रहा है, मैं बड़ी एहतियात से पढ़ा, इसलिए बड़ी एहतियात से पढ़ा, जाके देखें आप हमारे मदर, खाली सर हिलाना आता और क्या आता हम लोगों को।
जो रटते हैं ना सर हिला हिला के, मैं इससे ज्यादा नहीं कहता, मैं भी बड़ी एहतियात से पढ़ा, घरों के मजलिसों में सुने आप सर हिला हिला के जो करना कहना है बस उतना ही कहते हैं। तो हुआ क्या, अब सुब्बा शेष बैठे हुए सामने, वो पौड़ा पता नहीं क्या समझ में आ रहा, आहिस्ता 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 शेख मुफीद उसके मिंबर तक, तख्त मिंबर जो भी था वहां तक पहुंचे। शाम हो गई, अब 18 साल का जवान, दाढ़ी भी बराबर नहीं, यंग लड़का, हाथ में वो जो भी सिस्टम था उस जमाने में, जाके उसके तख्त के नीचे बैठ गया और वो बड़ी लंबी लंबी तकरीरें कर रहा। इतने में शेख कहते हैं कि मैंने देखा कि मेन जो दरवाजा एंट्रेंस है वहां पे इस अब्दुल्लाह बगदादी, उस वक्त का सबसे बड़ा मुतकल्लिम था इस्लाम का, सबसे बड़ा, उसका गुलाम ने दरवाजे से पुकार के कहा कि शेख अब्दुल्ला एक आदमी आया है, एक शख्स आया है और वह बसरे से आया है, यह बगदाद का वाक्य, बसरे से एक आदमी आया है और वह आपसे कुछ सवाल करना चाहता है। तो इसने पुकार के पूछा, यह बताओ वह आलिम है या जाहिल है? तो उसने कहा नहीं मुझे नहीं मालूम, तो कहा अंदर भेज दो। वो अंदर आया, वो बसरे वाला अंदर आया। शेख मुफीद कहते हैं अब्दुल्ला बगदादी को मालूम ही नहीं कि शेख मुफीद है कौन, एक्चुअली इनका नाम मुफीद नहीं है, इनका नाम है मोहम्मद इब्ने नोमान। इस नाम से पता चल गया कि ये नोमान के ग्रैंडसन है, मोहम्मद के बेटे, मोहम्मद इब्ने नोमान इनका रियल नाम है। ये इसी नाम से इनका एडमिशन हुआ था। मुफीद इन्हें ये किसने दिया वो है इसमें। वो शख्स आया बसरे से, ये कहते हैं मैं बैठा हुआ देख रहा हूं, वो आया खड़े रहकर अब्दुल्ला बगदादी से कहा कि शेख मेरा एक सवाल है, क्या आप जवाब देंगे? ओ बहुत बड़ा आलिम था, उसने कहा पूछा क्या पूछना है? तो इसने कहा, बसरे वाले ने कहा, शेख ये बताइए कि वाकई गदीर में और वाकई गार में फर्क क्या है? वाकई गदीर में और वाकई गार में फर्क क्या है? गार वो केव वाला वाकया जब रसूल ने कहा था अंदर घरों में बैठे तो बड़ी फिकर थी, बाहर निकल गए रसूल कह रहा है घर के अंदर हो, लेकिन इनको फिक्र, इसलिए हुक्म है कि जो बोले वो सुने, पहली मंजिल पे ठोकर खा गए ना, इताते रसूल ही खत्म हो गई। उस रात में रसूल का हुक्म क्या था? उस रात में अल्लाह के रसूल का हुक्म था कि कोई मुसलमान घर से ना निकले बाहर, ईशा के बाद सब घरों में, सबको घरों में भेज दिया, एक को सुलाया, सिर्फ मौला अली से कहा था कि याली तुम सो जाओ मेरे बिस्तर पे, तो मेरा मौला ने कहा था कि मेरे सोने से आपकी जान बच जाएगी, तो कहा तुम्हारे सोने से बचेगी, तो मौला सो दो, सिर्फ सुना के हुक्म है कि सोना, तो ऐसा सोया कि अल्लाह को सोना ही पसंद आ गया, सोना ही पसंद आया। इसीलिए शायर कहता है कि है ये दस्तूर है जमाना जो रहे सबसे बुलंद, वही शय होती है मकबूल खरीदारों में, नफ्से हैदर का हुआ अर्श पे सौदाए दोस्त, हां ये यूसुफ नहीं बिक जाए जो बाजारों में। यहां पे जब मौला सोए, मैं अभी इनका वाकया कंप्लीट करता, मैं यह तोहफा देना चाहता कि जब मौला सोए तो अल्लाह के रसूल ने किया क्या, अल्लाह के रसूल ने चंद कंकर उठाए नीचे से, थोड़ी सी मिट्टी उठाई, उठा के सूरह यासीन की आयत नंबर 8 नवीं पढ़ी, 9th आयत, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व जअलना मिन बैने अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग्शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। मिट्टी उठाई, आयत पढ़ी, सामने जो बड़े बड़े तलवारों को लेके खड़े हुए थे ना रसूल का मर्डर करने के लिए, ऐसा फेंका इनके सामने, फेंका, वो लोग ऐसी देखते रह गए, रसूल उनके सामने से बाहर निकल गया। ये मक्के में पहली मर्तबा मोहम्मद ने पढ़ी थी, आखिरी मोहम्मद ने सामरे में पढ़ी, उन मोहतमद बिल्ला के लोगों को के जो सामने खड़े हुए थे, आखिरी मर्तबा जब लोगों ने हमारे इमाम को देखा, वो सरदाब मुकद्दस जो सामरे में है, अल्लाह हमको ज्यारत फिर नसीब हो,
सरदाब मुकद्दस में जब वो गया तो देखा सामने पानी है और एक नौजवान मुसल्ले पे नमाज पढ़ रहा है, और इमाम को पकड़ने के लिए गया तो इमाम ने मुसल्ले को रैप किया, गौर से उसको देखा, ये आयत की तिलावत की, उसके सामने से पूरी फौज के सामने से बाहर चला गया। जब बाहर इमाम चले गए तो उसको एहसास हुआ, पूछा वो कहां चले गए, मेरी आंखें थी और मुझे मेरी आंखों पे पर्दा किसने डाल दिया? तो इमाम ने पलट के कहा हमने डाला, इसलिए कि वो हमारे जद ने पढ़ा था, अब हमने पढ़ा। तो सूरह यासीन की आयत नंबर 9, वजलना मिन बैने अईदीहिम सद्दन वमिन खल्फिहिम सद्दन फाख्शयनाहुम फहुम ला युबसिरून, ये वो आयत है दोस्तों, हर काम आप करवा सकते हैं इसमें, हर काम। अगर किसी के आंखों में पर्दा डालना है तो ये आयत पढ़ के फूंक दे, लेकिन हक पे रहना है। ये वो काम के लिए ये आयत नहीं चलती। हाँ, अगर हक पे हो तो ये आयत पढ़ो और फूको, फिर देखो मौजूदा मिराकल है, अजीब चीज है ये, कुरान है कुरान। जो भी शख्स कामयाबी चाहता है, इंटरव्यू के लिए जा रहे, बिजनेस लेने जा रहे, कोई प्रॉब्लम में है किसी चीज के लिए, आप ये पढ़ो, पढ़ के फूंक दे। रिश्ते के लिए जा रहे, मजलिस के बाद बोलूंगा, जिसको पूछना है मुझे फोन करके पूछ ले, सर वाह पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, अजीब आयत है कुरान की सूरह यासीन, अल्लाह के रसूल ने पढ़ा और इन काफिरों पे फेंका, रसूल चला गया और पीछे फौरन एक जासूस मन लग गया। अब जासूस के अलावा और क्या बोलो इसको, मैंने नाम नहीं लिया, मैं अपने जुमलों का जिम्मेदार आपके जहनों का नहीं हूं, आप जो चाहे समझे। एक जासूस जो था ना, क्रिमिनल जासूस, वो लग गया पीछे। तारीख का क्रिमिनल जासूस है, इसने हाईजैक किया इस्लाम को, हाईजैकर है, इसको तो शूट कर देना चाहिए। लग गया पीछे रसूल के, पूछा अल्लाह के रसूल ने क्यों आए तुम, तो आपकी मोहब्बत में आया। ये वही है कि जो कुछ साल पहले भागे थे जब मोहब्बत याद नहीं आई थी। दोबारा तो इसने आगे पूछा बसरे वाले ने, ये बताइए गदीन में और गार में फर्क क्या है, उस केव के वाके में। ये अब्दुल्ला बगदादी अपने आप को बड़ा ओवर स्मार्ट समझता था, कहने लगा, अब उसको मालूम ही नहीं नीचे काम बैठा हुआ है, कहने लगा यार गदीर एक वाकया हुआ, एक इंसिडेंट हुआ, हदीस है रसूल की, मन कुन तो मौला फाजा लियोन मौला। और ये हदीस, हदीस का माने मौला के माने कई है, कई माने मौला के, ये रियालिटी है, हकीकत है, लोगों ने उनको जाते हुए देखा। गदीर का वाकया एक इंसिडेंट हुआ, हदीस एक हदीस है, हजारों हदीस है, ये एक हदीस है, मौला के कई माने। गार का वाकया बड़ा इंपॉर्टेंट वाकया। और एक चीज हमेशा याद रखो, जो आंखों से देखे और जो कानों से सुने, हदीस कानों से सुनी हुई बात है, क्या माने नहीं मालूम, लेकिन जाना गार में आंखों देखी बात है। और हमेशा याद रखो, जो आंखों देखी बात है ना, वो कानों सुनी बात के ऊपर ज्यादा मकाम है उसका। ये कह दिया, ये कन्विंस होकर पलट रहा था, शेख मुफीद उठे, 18 साल का सिन है, मजमा पूरा दुश्मन मजमा, पहला दिन क्लास का खड़े रह के कहा कि शेख अब्दुल्ला बगदादी क्या मैं आपसे कोई सवाल करूं, वो तो इनको जानता भी नहीं था कि ये है कौन, पूछा कोई सवाल है, तो कहा मेरा एक सवाल है आप जवाब देंगे। जैसे ही इन्होंने कहा सवाल, इसको कहा भाई एक मिनट ठहर जा, तो खड़े रहकर कहा उसने कहा पूछो, तो शेख ने कहा ये बताइए क्या मानते हैं, तो काम खरीद सारे मुसलमानों ने अली के हाथ में बैत की, चौथे खलीफा है हमारे, तो कहा अगर कोई खलीफा बरख के खिलाफ मैदान में आए तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, खलीफा के खिलाफ कोई मैदान में आ जाए तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, तो कहा फासिक है, फाजिर है, दुश्मन है। एक कहा तो, लेकिन एक सिकंड में बदल गया, बदल के कहने लगा कि नहीं नहीं उन्होंने माफी मांग ली थी, उन्होंने माफी मांग ली थी, जैसे ही का उसको मालूम नहीं कि मुकाबला किससे हो रहा है। याद रखना, सही मोहब्बत होगी अली से तो हुकूमतों से खौफ नहीं खाओगे, मरूब नहीं होगे, डरोगे नहीं। ये तो कहना लिव लाइक अली, जबान की नोक से मत बोलो, यहां से बोलो, यहां से बोलो, फ्रॉम योर हार्ट लिव लाइक अली।
24 घंटे अपनी जबान पर ये जुमला रखो, जब घर में एंटर हो ना तो बोला लिव लाइक अ लीडर। तो जितनी देर घर के अंदर रहोगे ना तस्वुर रहेगा कि एक एक काम जो करोगे ना घरों में, तो ये तस्वुर में करोगे कि मेरा मौला क्या करता था। जब घर से बाहर निकलो तो कहते हुए निकलो दरवाजे से लिव लाइक अली डाई लाइक हुसैन, तो फिर वो जज्बा पैदा होगा। जब भी कोई काम किसी की तरफ निगाह जाएगी, कोई काम में सुनने का दिल बोलेगा तो फौरन रुकोगे। समझ रहे आप? तो इसने इन्होंने पूछा मोहम्मद इब्ने नौमान ने कि ये बताइए तो फिर हुआ क्या? तो उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने माफी मांग ली थी, सॉरी मांग दिया था। जैसे ही कहा माफी मांगी, इन्होंने कहा अभी आपने कहा कि मैदान में आना वो आंखों देखी बात है, सॉरी का बोलना कानों देखी कानों सुनी बात है, और अभी आपने कहा जो आंखों देखी बात है उसका मकाम ज्यादा है कानों सुनी बात पे। 18 साल का लड़का 60 साल के ज़ईफ बूढ़े को जवाब दे रहा। हमेशा जवान के मुकाबले में बूढ़े ही आए इस्लाम में, जितने बूढ़े आए चंद लमन में खत्म भी हो गए। इसीलिए अल्लाह ने कहा कि हम बूढ़ों को भेजेंगे ही नहीं जन्नत में, जवानों को ही भेजेंगे। जितने बूढ़े सब माइनस हो जाएंगे, जवान चले जाएंगे सब। तो हुआ क्या, इन्होंने कहा कि ये बताइए आपने कहा। फौरन पलट के पूछा ये बोलो तुम हो कौन? 18 साल के लड़के को पूछा तुम हो कौन? उन्होंने कहा मेरा नाम ये मोहम्मद इब्ने नौमान है। तो कहा किसके शागिर्द हो? तो कहा फुला उस्ताद के। अंदर गया, एक लेटर लिख के लाके देखा, कहा अपने उस्ताद को दे देना। ये अपने अपने मदरसे को गए, पहला दिन ही था पहुंचे, लेटर उसने हम इनके उस्ताद ने पढ़ा, मुस्कुराया, पढ़ के वाकया पूछा, उन्होंने वाकया बताया। तो इस अब्दुल्ला बगदादी ने पहली मरतबा कहा था कि इस्लाम के लिए मुफीद होंगे, इस्लाम के लिए ये मुफीद है। पहली तो एक्चुअल दो रिवायत है, एक रिवायत अब्दुल्ला बगदादी की, एक रिवायत हमारे इमाम की है कि ये इस्लाम के लिए मुफीद होंगे। दूसरी चीज इनके बारे में एक और, इसलिए आज वीकेंड की रात है तो मैं भी कुछ फायदा उठाऊ ना, वरना इसलिए चार दिन में तो मुकम्मल हो गया। 10-15 मिनट मुझे दे दीजिए आप, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। इनका एक और मुनाजरा छोटा सा है, उसी पे भी मैं आगे बढ़ूंगा, वही मजलिस का आखिरी हिस्सा, इसलिए कि फिर दूसरे जो वाकयात है वो कल बयान करूंगा, इनके स्टूडेंट्स के जो वाकयात है वो कल बयान करूंगा, कल का एक दिन और परसों का एक ही दिन है। दोबारा इनके बारे में यह है कि ये इतना, ये भी जीनियस था। एक चीज हमेशा याद रखना कि इमाम की मोहब्बत में जो लिव लाइक अली पे अपनी जिंदगी को गुजारता है ना, वो कभी स्टूपिड नहीं रहता, डफर नहीं रहता। जहन तेज होना लाजिम है, इसलिए शिया का जहन तेज होना लाजिम है कि तुम बाबुल मदीना तो इल्म से वाबस्ता हो, जो अली के दर से वाबस्ता हो बेवकूफ होगा, कैसा होगा? जहन तो तेज होना ही होना है, लाजिम है, लाजिम है। और हमेशा याद रखे, जहन तेज नहीं, इंटेलिजेंट भी होता है, आलिम भी होता है, इंटेलिजेंट भी होता है। और यह ऐसा इंटेलिजेंट होता है कि इनका जब ये बगदाद में अल्लामा बन चुके थे, 30-35 साल का सीन हो गया था, पूरे बगदाद में जो वहां का गवर्नर था बनी अब्बास का, उसके पास एक एथिस्ट आया जो अल्लाह को नहीं मानता, वो एक्सेप्ट ही नहीं करता अल्लाह को। जब कोई इसके सामने कोई बात करो अपने उलझा के इधर उधर लेके चले जाता, एक नया अकीदे को उसने पेश करना शुरू किया, और जिसका नतीजा यह हुआ कि जो जरा सा इस्लाम जो जबान की नोक से इस्लाम को एक्सेप्ट करे हुए थे वो डाउट में आने लगे, एक हलचल मच गई, कई महीने प्रॉब्लम्स रहा वहां पे। तो उसने वहां का जो गवर्नर, ये पहुंचे बगदाद उसके दरबार में, बगदाद के दरबार, अब पूरा उस वक्त बगदाद कैपिटल है इस्लाम का, शेख मुफीद पहुंचे, 30-35 साल का सीन है, और वो बंदे का 50-55 साल का सीन है। उसने देखा अरे ये तो एक नौजवान आया, ये पहुंचे, सलाम दुआ हुई, सलाम दुआ के बाद उसने पूछा, इन्होंने कहा कि तेरा अकीदा क्या है? तो उसने कहा कि खुदा है ही नहीं, कैसी चल रही दुनिया, बस चल रही। वो अपने अपने बातें करने लगा। तो इन्होंने कहा सुन, मैं तेरा जवाब आज कुछ नहीं दूंगा, ना मैं तुझसे कोई सवाल करता, गौर से सुनिए, ज़हानत देखे, मैं कल तुझे इसका जवाब दूंगा। उसने कहा ठीक है कल देना। तो ये कहकर ये पलट के फिर गए खरीद, जाके कहा सुनो कल सुबह 10 बजे तुम दरबार में आना, और मैं ठीक 10 बजे मैं भी पहुंच जाऊंगा, मैं तुमसे डिबेट कर लूंगा। उसने कहा ठीक है।
फिर ये दो कदम आगे बढ़े, फिर रुके, रुक के पलट के कहा सुनो कल 10 बजे आ जाना। उसने कहा ठीक है मैं आ जाऊंगा। फिर आगे बढ़े, फिर रुक के कहा सुनो कल 10 बजे आ जाना। उसने कहा बाबा मैं आ जाऊंगा। 2-3 दफा रिमाइंड किया, रिमाइंड करके चले गए। अब दूसरे दिन जितने इमाम के चाहने वाले थे, इनके मानने वाले, सब पहुंच गए कि देखे कि शेख क्या कैसा इसका डिबेट करते, इसको खायल करते। वो भी पहुंच गया 10 बजे और शेख आई नहीं, शेख आई नहीं। अब इसको आप वो नहीं करें कि यार चलता है मजलिस 8 बजे 9 बजे भी आ सकते, जब शेख नहीं आए वक्त पे तो हमारा क्या है। एक चीज याद रखो, शिया हमेशा टाइम का पाबंद और डिसिप्लिन है। इस्लाम डिसिप्लिन रिलीजन है। आपको पता है आप माशाल्लाह सब हाजी लोग हैं ना, हज में क्या करते हैं? हज पूरा हज टाइमिंग्स का नाम है, वक्त का। हज में कुछ भी नहीं है, सिर्फ टाइमिंग्स है कि ये टाइम से ये टाइम यहां रहना है, ये वक्त यहां रहना है। और क्या करना है? सुबह 12 बजे से शाम तक अरफे में रहो, रात मुजदलफा में गुजार दो, 10 से 12 जिलहिज के दोपहर तक मीना में रहो। और क्या है? हज टाइमिंग्स का नाम है। इस्लाम एक डिसिप्लिन रिलीजन है। नमाज इतनी देर में पढ़ना है वरना खजा। हर चीज वक्त की है। अब शिया पहचाना वक्त से जाता है। ये नहीं करो कि 8 बजे का टाइम है 9 बजे आ रहे, आज एक जगह मुझे जाना था तो लोगों ने कहा मौलाना आप घबराइए मत, आप 5 बजे की दावत है, 6:30 से पहले कोई आता ही नहीं है। अरे बंदा कंफर्म है कि उनके घर जाना है तो 6 बजे जाना, इसलिए कहा हम 5 बजे गए तो पहले तो तैयारी नहीं होती वहां पे। तो कभी मत करो आप। माशाल्लाह हुसैनी में तो टाइम पे हो रहा, मैं बाप कह रहा, बच्चों से कह रहा, बड़ों से नहीं। ये शेख ने 3 दफा रिमाइंड किया उसको, रिमाइंड करके कहा देखो 10 बजे आ जाना। दूसरे दिन पूरा दरबार सज गया, गवर्नर भी आ गया और शेख ही नहीं पहुंचे। अब वो घड़ी देखने लगा, यार 10 मिनट आधा घंटा। उसने चीखने लगा कि तुम्हारा शेख तो बड़ी बड़ी बातें कल कर रहा था कि वक्त पे 10 बजे आ जाना, वक्त पे आना। 1 घंटा 1.5 घंटा उसने कहा तुम्हारा शेख भाग गया। अब जितने इमाम के चाहने वाले थे बड़े घबरा गए कि यार शेख कभी नहीं करना, इतना बड़ा आलिम और इसने ऐसी गलती कर दी। 10:30 बजे देखा, मिसाल दे रहा 10:30 बजे देखा कि शेख बड़ा आहिस्ता आहिस्ता दरबार में एंटर हुए। उसने कहा तुमसे डिबेट तो मैं बाद में करूंगा, पहले ये बताओ कि कल तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि टाइम पे आना टाइम पे। खामोश, जहीन जहीन इंटेलिजेंसी देखे आप इनकी, शिया है ना। बैठे मौला उसके सामने, उसने कहा पहले सब छोड़ दो, ये बोले तुम आए कैसा देर से, हुआ क्या? तो इसने शेख ने कहा मेरे साथ एक अजीब वाकया हो गया जिसकी तरफ से मुझे देर हो गई। पूरे लोगों की निगाह और इसकी निगाह सबके शेख के ऊपर। कहा क्या हुआ? तो कहा एक अजीब वाकया हो गया। अच्छा बगदाद में आज भी रिवर है जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन थी उस जमाने में, छोटी छोटी बोट्स में बैठ के क्रॉस करते थे और उस वक्त की जो बोट्स थी वो हाथ से चलती थी, मल्ला जिसे लकड़ी से चलाती थी, आज की तरह स्टीमर्स नहीं थी मशीन लगी हुई नहीं। तो कहा कि लोग ट्रेवल करते थे वैसे। तो कहा कि आज एक अजीब वाकया होगा। तो सबकी निगाह इनके ऊपर गई। कहा क्या हुआ? तो कहा जब मैं आया वहां पे उस क्रीक के ऊपर बोट लेने के लिए तो मैंने एक अजीब वाकया देखा वहां, पूरा क्रीक के ऊपर हंगामा मचा हुआ था। वो कहा हुआ क्या? तो कहा मैंने एक बोट देखा, एक शिप देखी, छोटे सा स्टीवो देखा, बोट देखी, कश्ती देखी कि उसमें कोई चलाने वाला नहीं है, मल्ला नहीं है, उसमें पैसेंजर्स बैठे हुए, वो चलती है पानी में, एक जगह जाकर रुकती है, कुछ पैसेंजर्स उतरते नए पैसेंजर्स बैठते फिर आगे बढ़ती है, फिर पैसेंजर्स उतरते हैं फिर चढ़ते हैं। तो कहा कि ये एक अजीब वाकया मैंने देखा। तो जैसे ही कहा इसने जोर से हंसा, हंस के मजमे को देख के कहा गवर्नर को किस बेवकूफ को लेकर आयो मेरे सामने कि क्या कोई कश्ती बगैर मल्ला के चलती? उस जमाने में तस्वर ही नहीं था रिमोट का, तस्वर ही नहीं था रिमोट का। तो कहा भाई किस बेवकूफ को लाया मेरे सामने कि ये बगैर मल्ला के कोई कश्ती चलती है? इन्होंने पलट के क्या अपने बारे में क्या ख्याल है तेरा? जब तू ये कहता है कश्ती नहीं चलती तो जमीन और आसमान कैसे चल रहे? ये पूरी दुनिया कैसे चल रही? ये कोई चलाने वाला तो है? इस खाली इस पे ये मुसलमान हुआ। शेख मुफीद की जहानत का ये आलम कि इनके ऐसे 3-4 और मुनाजरे और एक मुनाजरा सुन लेगा इनसे जब ये बातें होने लगी तो उस वक्त उसने कहा, उस हाकिम ने कहा कि शेख तुम बिल्कुल सच कहते हो, तुम हर वक्त इस्लाम की बातें करते हो, लेकिन ये बताओ
कि तुम इनको पहले क्यों मानते, अली को पहले क्यों मानते, क्या हिसाब से मानते, जब वो थे और उनको रसूल ने बनाया, वो सीनियर सिटीजन थे उस वक्त के। मैंने कुछ नहीं कहा, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। वो सीनियर सिटीजन थे इस्लाम के, इसलिए उनको बनाया, तो तुम उनको क्यों नहीं एक्सेप्ट करते। तो इन्होंने कहा कि मैं कैसे एक्सेप्ट करूं, अल्लाह इन पे भरोसा नहीं करता तो मैं कैसे भरोसा करूं, भरोसा नहीं करता। उस सीनियर सिटीजन पे प्रूफ क्या है तुम्हारा कि अल्लाह भरोसा नहीं करता? तो शेख ने कहा कि प्रूफ क्या है, अल्लाह करते ही नहीं था इन पे भरोसा, तो कैसे कह रहे भरोसा नहीं करता? तो कहा अगर अल्लाह भरोसा कर ले इनके ऊपर, मैं तो हार मान लू। तो कहा तुम सबूत दो। उसने कहा मेरे पास सबूत नहीं है। प्लीज गौर से सुनना कि इन पे अल्लाह भरोसा ही नहीं करता था। पूछा कैसे, तुम्हारा सबूत क्या है? तो कहा जब अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने सूरह तौबा इनको दिया और कहा, सूरह तौबा दिया और कहा जाओ काफिर और मुशरिकीन के सामने पढ़ो, ये लेके चले बड़े खुश खुश के खाने काबा के सामने पढ़ूंगा। और जब चले तो फौरन जिब्राइल आ गए, कहा कि ये क्या कर रहे हैं आप, अल्लाह कह रहा है मेरे हबीब तुम जाओ या वो जाए जो तुम में से हो। तो मौला अली ने को बुला के कहा, अल्लाह के रसूल तारीख का मशहूर है, हर किताब में मिलेगा, इवन साहिब सिद्दा में यह वाकया मौजूद है। बुला के कहा कि सुनो, मौला को बुला के कहा यानी तुम जाओ और जाकर सूरा ले लो। उस जमाने में ऐसा नहीं था कि 25 कुरान लेके रहे, यहां से कुरान लेके जाओ पढ़ लो, नहीं, वो एक ही सूरा था और इसको तो रटा के भेजा था। कई महीनों की मेहनत के बाद गए मौला, मौला ने कहा बाबा दे दो पेपर, जो भी पेपर था। रुका, रोका, रोके कहा प्लीज आप मुझे दे दे। उसने कहा क्यों दे दू? तो कहा अल्लाह के रसूल का हुक्म। उसने दे तो दिया, तारीख का अजीब जुमला है कि वो खाली हाथ सर झुका के वापस आ गए। पूछा भाई तुम खामोश क्यों हो गए? तो कहा यार मैदान से खाली हाथ पर वापस आना पड़ा। तो क्या पहली दफा आए थे? पहली दफा तो नहीं आए थे ना, कई मरतबा आ चुके हैं, पूरी तारीख उड़ा कर देखो इनकी। तो बहरहाल मेरा मौला गया और जाके पढ़ा। यहां पर शेख मुफीद ने यह कहा कि जो खुदा एक सूरे पे इन पे भरोसा ना करे तो 114 सूरों पे भरोसा कैसे करेगा? इस बंदे पे भरोसा जब खुदा को नहीं है, कुरान को नहीं है, तो हम कैसा भरोसा करें कि ये हमको नजात देगा? तो खाली इस मुनाजिरे पे वो मुसलमान शिया हुआ था, शेख इस तरह जहानत से मुनाजिरे करते थे। और ये पूरा वाकया तो आपका सुना हुआ है। असल बात मौला को भेज, इनको रोका मौला को भेजने का जो वजह थी वो ये थी, अगर ये जाकर एक ही सूरा था पढ़ लेते तो क्या फर्क पड़ता। इसीलिए बुलवा लिया अल्लाह ने कि अगर ये पढ़ते तो लोग वहां कहते काफिर कि अरे बाबा तू आज क्या रोक रहा है, कल तक तू भी तो ये करता था, तेरा बाप भी तो करता था। असल में ईमान अबू तालिब पे मोहर लगाना था, अबू तालिब के ईमान पे स्टैम्प करना था। मौला को भेज के जब मौला ने अपने एक सरमन में फखर किया है, ये मामूली फजीलत नहीं है। अली ने कहा कि मैं वो हूं जो काफिर और मुशरिकीन के सामने सूरह तौबा की तिलावत की। मौला ने फखर किया। तो शेख मुफीद ने इस मुनाजिरे को जीता इस डिबेट के साथ कि एक सूरे पे अल्लाह ने भरोसा नहीं किया तो हम कैसा भरोसा करें। लेकिन दोस्तों इसी शेख की रिवायत है, इसी शेख से एक बात है और खुलेनी से रिवायत है। खुलेनी पहले के शेख बाद के, शेख 14वीं सदी के, खुलेनी 30वीं सदी के। कल मैंने खुलेनी की रिवायत पढ़ी थी, आज शेख मुफीद की पढ़ा कि अगर कोई शख्स, शेख मुफीद कहते हैं नमाज जाफर तैयार पड़ेगा, यह नमाज आई कैसा हमारे पास, यह है क्या चीज, जाफर तैयार है क्या ये? इसलिए कि कल यह अमल होने वाला है। अब कल यहां पे ठीक 7:30 बजे
यहां की इंतजामिया की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से। 7:30 शाम, आप सुने आप क्या चीज है, एक टोटल गिफ्ट है इस इमाम बारगा हुसैनी के मोमिनीन और मोमिनात के लिए। आप कोई मामूली चीज मत समझे, कोई ऑर्डिनरी चीज नहीं है। दोस्तों, मिंबर रसूल से कह रहा, पहली सफर की रात में कह रहा, ये मेरे जुमले नहीं है, आबिद बिलगामी के जुमले नहीं है। जाफर तैयार क्या पर्सनैलिटी थी, ये मौलाली के सगे बड़े भाई हैं, शहजादी जैनब शहजादी उम्मे कुलसूम के फादर इन लॉ है, समदी के भी है। 13 साल जब गए थे मक्का, अभी आपने स्टार्टिंग में सुना, मक्के से अफ्रीका गए, वापस कब आए? जाफर गए थे मक्के में जब इस्लाम था, वापस आए जब इस्लाम मदीने में आ गया था। मदीने में आया वो मदीना जाफर तैयार पहुंचे 13-14 ईयर्स के बाद, जब पहुंचे मदीने में, पूछा अल्लाह का रसूल का है, तो कहा अल्लाह का रसूल खैबर गया हुआ है। तो जाफर तैयार मदीने से खैबर की तरफ चले, खैबर मदीने से 170 माइल्स के ऊपर एक बहुत बड़ा फोर्ट था। मैं जन नहीं पढ़ रहा, मैं बता रहा आपको, आज भी खैबर मदीने से 170 माइल्स के ऊपर मौजूद है, वो जगह मौजूद है, आज भी मौजूद है। आज से 50 या 60 साल पहले तक वो दरवाजे का हिस्सा भी मौजूद था, वो जगह मौजूद थी कि जहां से मौला ने उस घर को उखाड़ा था। ये जाफर तैयार पहुंचे मदीना, मालूम हुआ अल्लाह का रसूल खैबर गया हुआ, तो जाफर अपने कारवां को, अपने काफिले को वहां रोका। जाफर तैयार अकेले चले, कहां है? मदीना, खैबर पहुंचे। जब खैबर पहुंचे तो 40 दिन गुजर चुके थे। अच्छा, उस जमाने 170 किलोमीटर एक दिन में चंद घंटों में कोई नहीं करता था, 170 किलोमीटर ट्रेवल करना कई दिन भी लग जाते थे। ये जब पहुंचे तो ये वो टाइम था कि 40 दिन के बाद मेरा मौला खैबर को फतह करके, एक हाथ में मरहब का सर था, मौला खैबर से पलट रहे थे। जब पलट रहे थे तो सामने अपने बड़े भाई को देखा। 14 ईयर्स के बाद जाफर और अली में मुलाकात हुई, दोनों भाई एक दूसरे से गले मिले। मिलके ये दोनों भाई रसूलुल्लाह के खैमे में गए, खैम पे जा रहे थे, एक हाथ में मरहब का सर है मौला के, और राइट साइड पे जाफर तैयार है। ये दोनों भाई खैबर के थे, वो रसूल के कैंप में एंटर हुए। जैसी खैमे में एंटर हुए, रसूलुल्लाह इंतजार कर रहे मरहब के सर का, रसूल इंतजार कर रहे अली की वापसी का। रसूल ने देखा कि अली के साथ जाफर तैयार भी आ गए। जैसी इन दोनों भाइयों को देखा, तारीख का जुमला है रसूल का, कि मैं आज किसकी खुशी बनाऊ, किसकी खुशी बनाऊ, खैबर की वापसी की या जाफर की वापसी की? किसकी खुशी बनाऊ, खैबर की फतह की या जाफर की वापसी की? उसके बाद अल्लाह का रसूल उठा, अपने हाथों को इस भाई के गले में डाला, बहुत चाहते थे, डाल के प्यार किया। प्यार करके आप रसूल का जुमला सुने, ये टोटल गिफ्ट है आज के इस इमाम बारगा के लिए। रसूल का जुमला है कि जाफर नबी आदम से ईसा तक अल्लाह ने किसी उम्मत को यह तोहफा नहीं दिया जो मेरी उम्मत को तुम्हारे जरिए दे रहा। अब सोन समझ रहे बात, ये इस्लाम की शिया फिक्र की मोस्ट रिकमेंडेड प्रेयर है, मोस्ट रिकमेंडेड प्रेयर। आपको पता होना चाहिए कि हमारी पूरी नमाजें, जितनी आपकी 100-150 नमाजें मुस्तहब वाजिब 17 को छोड़ के, ज्यारत की नमाज, जुमे की नमाज, जुमेरात की जितनी नमाजें, उन सब नमाजों में ये एक नमाज ऐसी है पूरी हमारी शिया फिक में, ये एक नमाज ऐसी है जिसमें 1200 टाइम्स आप अल्लाह को प्रेस करते हैं। कितनी खामोशी आ गई, नहीं कि 2-3-4 घंटे की नमाज होगी है। 1200 मरतबा, 1200 टाइम्स आप प्रेस करते हैं अल्लाह, कोई नमाज में नहीं है, किसी नमाज में नहीं है कि अल्लाह की तारीफ तुम ऐसा करो, सिर्फ एक नमाज ऐसी। आप सोचे 1200 मरतबा, अगर इतने हजारों लोग अल्लाह को प्रेस करें, हजारों मरतबा अल्लाह की तस्बीह हो जाए तो रहमत के दरवाजे खुल जाए। अब मैं आपको बताऊं, वर्जीनिया का केस, ह्यूस्टन का केस, कैलिफोर्निया का, मियामी का, हमारे इंडिया बॉम्बे का, मैं एक बात बोलूं आपको, हमारे पास सब है, गोल्ड की माइन है, हमारे पास माइन से, एक माइन है, माइन से, लेकिन हमारा हिसाब क्या है?
हाथ में पानी लेते हैं, खड़े हुए ग्लास लेके, मैं प्यासा हूं। लोग क्या कहेंगे, बच्चे क्या कहेंगे, यार पी लो ना, प्यासे हो तो। हाथ में फिल्ड वाटर है मेरे, और मैं कहूं यार मैं बहुत प्यासा हूं। निकले बाबा, लिवलाई गली है, लिवलाई गली। मौलाली का नाम हाथ में, मौलाली का नाम जबान पर है। ये नमाज कोई ऐसी हाजत नहीं है दोस्तों। इमिग्रेशन का किसी का प्रॉब्लम है, लेकिन फिर वही बात, जबान से नहीं, यहां से पढ़ना, दिल से पढ़ना। फिर वही बात, नमाज पढ़ के बाहर निकलो, म्यूजिक सुनो, नहीं होगा। बाहर निकलो, बैक बाइटिंग करो, असर नहीं होगा। बाहर निकलो, लोगों पे एलिगेशंस लगाओ, नहीं होगा। बाहर निकलो, मर्जा पे एतराज करने लगो कि हम मर्जा, ये कहां से बन गए। आप लोग नहीं कहते, मैं बात कह रहा, आप समझ रहे मेरी बात। यहां से पढ़ो, यहां से यकीन करो, मिंबर रसूल से बोल रहा। तीन तीन साल के प्रॉब्लम, पांच पांच साल के प्रॉब्लम, आपके मुल्क के जो इमिग्रेशन के मशहूर प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। नमाज और ज्यारत आशूरा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज। ज्यारत आशूरा फर्जंद जहरा की ख्वाहिश है, किसी और की ख्वाहिश नहीं है, फर्जंद जहरा की ख्वाहिश है। ज्यारत आशूरा पढ़ने वाला अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त काफी पढ़ी जा रही, और मेरा तो ये मिशन है दुनिया भर में, यकीन करें। बॉम्बे में आज 11 साल से बोला मार्शल, पूरा बॉम्बे आशूरा पढ़ता है हर घर में, यकीन करो। इस मिंबर से कह रहा, मेरी मजलिस लाइव जारी। बस फैमिलीज ने कहा, इस साल मौलाना 5 साल का बेटा मेरा पलट के कहा, डैड आप आशूरा आपने नहीं पढ़ी। इतनी अवेयरनेस आ गई, अजीब चीज है दोस्तों, अजीब चीज है। बिलीव मी, अजीब चीज है। ऐसे रास्ते खुलते हैं, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। दीवार में से रिस्क मिलता है, अल्लाह को देना चाहे, इमाम को देना चाहे, तो फिर रुकावट है, कौन रोक सकता, हु कैन स्टॉप हिम। तो मोहम्मद वाले मोहम्मद बारे दिगर नारा सलवार। ये एक अजीब तोहफा है दोस्तों, ये अजीब तोहफा है। कल रोते हुए पढ़ना है, दिल से पढ़ना है, जो हाजात है। मैंने कल कहा कि लीव्स के ऊपर सितारों के माने, कल मैंने ये नहीं कहा था सितारों के, आज मैंने वो देखा कि सितारे स्टार्स जो है, कल मैंने पानी के खतरों के बारे में कहा था, पत्तों के बारे में कहा था। एक रिवायत यह भी है कि अगर तुम्हारी हाजात, तुम्हारी विशेष सितारों के मानी होंगी, स्टार्स के मानी जो काउंटलेस है, उतनी हाजात भी है, और तुम आके इस नमाज के बाद, आशूरा के बाद हाथों को बुलंद कर दो, तो अल्लाह पूरा करेगा। और ऐसा नहीं है कि आज करोगे तो 1 साल के बाद पूरा करेगा, नो, आज करोगे तो उसी वक्त, कुन फैकुन का मामला है। लेकिन फिर वो ही कह रहा, उसमें अहद भी करना है, प्रॉमिस भी करना है कि मौला आज के बाद डायलाइक हुसैन का जो सैक्रिफाइस का जो जज्बा है ना, वो मैं करूंगा। ये 2 दिन की मजलिसें आज हुई ना, 2 दिन में इमाम हुसैन को कोई गिफ्ट देना चाहते, कोई गिफ्ट देना नहीं चाहते। बाबा एक बात बोलूं, देने में जो मजा है ना, वो लेने में नहीं है। देना कुछ, हम बच्चों से कह रहा, यूथ से कह रहा, मैं उन लड़कियों से कह रहा कि अगर हम कोई चीज देना नहीं चाहते 2012 के मुहर्रम में, ये गफलत से निकला बाहर कि मुझे जरूरत नहीं। मैं बड़ा पायस हूं, शिकागो का सबसे नेक आदमी हूं, कोई बुरा नहीं माने शिकागो कह रहा, इसलिए यहां पढ़ रहा, मैं जनरल बात कर रहा। ये जहनों से निकाल दो, मुझे अब जरूरत नहीं है, मैं पहली सफ में खड़े रहता हूं। बाबा पहली सफ में खड़े रहना सनद नहीं है, समझ रहे हैं बात मेरी। ये एक मिसाल दे रहा मैं, हर इंसान आज रात में बिस्तर पे जाके सोचे 5 मिनट, सब 5 मिनट सोचो, जस्ट गिव मी 5, मुझे आबिद बिलरामी को 5 मिनट दे देना, सोचो मैंने किया क्या पूरी लाइफ में, मैंने कितना सेक्रीफाइस किया अपने मौला हुसैन के लिए, मैंने क्या छोड़ा हुसैन के लिए इस साल मुहर्रम में। मुहर्रम एक रिमाइंडर है, मुहर्रम एक रिमाइंडर। तो कल ये अमल सब 7:30 शाम में ठीक 7:30 बजे होगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह बेहतर मोहम्मद वाले यहां पर इस अजाखाने में। औरत मर्द लड़की लड़का सब आए, बच्चों को लेकर आओ,
बच्चों को लाओ, लड़कियों को लाओ, छोटे बच्चों को, सबको लाओ। शार्प 7:30 इसलिए कि ये जब शुरू होगी नमाज, जैसा जमात में हम ज्वाइन कर लेते हैं वैसे ज्वाइन नहीं कर सकते इस नमाज। 7:30 शुरू हो गई, अगर लेट आए तो नमाज गई। जमात के साथ होगी लेकिन फुरादा होगी नमाज। सिर्फ मैं लीड करूंगा और उसका तरीका कल ही बताऊंगा, मैं सिर्फ लीड करूंगा, जोर से पढ़ूंगा, लेकिन होगी या फुरादा जमात नहीं होगी। तो एक दफा अगर शुरू हो जाए तो आप ज्वाइन नहीं कर सकते। प्लीज कल थोड़ा सा टाइम पे आ जाए। मुझे मालूम है हुसैनी में हर वक्त टाइम पे आते सब, लेकिन एक रिमाइंड कर रहा हूं, तो आप टाइम पे आ जाए इंशाल्लाह। 7:30 शाम ये अमाल शुरू होंगे और 1 घंटे के ये अमाल टोटल 1 आवर। उसके बाद आप देखना जो सेटिस्फेक्शन होगा ना, जो आपके फीलिंग्स पैदा होंगी ना, जो एक बोझ जो हमारे सरों पे है ना, वो जो बोझ खत्म होगा ना, उसके बाद एक बंदा जो रिलैक्स होगा ना, खत्म होगा ना, हो सकता आप यहीं बैठे रहे और आपकी हाजत पूरी हो जाए इंशाल्लाह। सलाह पढ़ने में आवाज बुलंद, प्लीज बाबा से भजन पढ़ लें सलवात। तो कल 7:30 बजे यह अमाल इंशाल्लाह आशूरा के साथ। आशूरा जब भी सुनते हैं ना, जब आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्ला, तो मौला हुसैन आपको जवाब देता है अलैका सलाम, अलैका सलाम। आशूरा पढ़े तो वो दिन भी याद आता, वो दिन के जिस दिन फातिमा का पूरा घर उजड़ गया, ऐसा उजड़ा कि फिर कयामत तक ये घर आबाद नहीं हुआ। छोटे छोटे बच्चे ज़िबा हो गए। ये वो दिन था कि जिस दिन के लिए बचपने से तैयारी की गई थी, जब मेरा मौला हुसैन की विलादत से शहादत तक इसकी तैयारी हो रही थी। दोस्तों आज की रात एक कयामत की रात है, कल की सुबह पहली सफर की सुबह है। आपने बड़ी आसानी से सुन लिया, पहली सफर की सुबह है। कल का दिन आशूरे से कम नहीं है। आशूरे को हुसैन शहीद हुए, पहली सफर को जैनब दरबार में गई। कितनी आसानी से सुन लिया, दरबार में जैनब गई। पहली सफर वो मुसीबत का दिन है कि जिस दिन को 34 बरस तक इमाम याद करके रोता रहा। दरबार में जाने के बाद सैदानी जईफ हो गई। ये वो बीबी है कि जिसको शौहर ने नहीं पहचाना था। दरबार में जाकर शहजादी टूट गई, खत्म हो गई। ये वो लम्हा था कि तमाम बार बार मासूमीन इस लम्हे को याद करके रोते थे कि मेरी दादी दरबार में गई। सातवें इमाम का ये आलम के जब जिंदान में सातवें इमाम 14 बरस रहे तो एक ही जुमला याद करके रोते थे, हाय मेरी दादी जैनब, हाय मेरी दादी जैनब। जिंदान में तो चाहने वालों ने पूछा, मौला अपनी दादी को इतना क्यों याद करते थे? कहा मेरी दादी दरबार में भी गई और जिंदान में भी गई। बड़ी मुसीबत का लम्हा, कल का दिन कयामत का दिन है, कल सब सियापोश होना है, कल हर शख्स औरत मरद लड़की लड़का काला लिबास। कल का दिन मुस्कुराने का दिन नहीं है, वो दिन है कि जब दिन मेरी शहजादी दरबार में चली गई। 700 कुर्सी नशीन तो कहते हैं, 7,000 कुर्सी नशीन थे। कल का दिन बीवी शाम में पहुंच के दरबार में गई, अजीजो शहजादी ने हुसैन और बीबी जैनब बचपने से इसकी तैयारी कर रही थी उस लम्हे की। जब हुसैन का सिन 4 या 5 बरस का था, अल्लाह का रसूल के जानू पे हुसैन है, मदीना है, एक जानू पे इमाम हसन है, सामने मौला है और शहजादी है, और दोनों छोटी शहजादियां बैठी हुई हैं। अल्लाह के रसूल की आंखों में आंसू है। अल्लाह का रसूल एक ही जुमला कहता, बेटा एक वक्त आएगा कि तुम ज़िबा कर दिए जाओगे। हुसैन रोते हुए, हुसैन सर को झुका के कहते, नाना मैं मौजूद हूं, मैं वादा कर रहा, मैं हर मुसीबत को बर्दाश्त कर लूंगा। फिर रसूल ने कहा कि बेटा
भूख और प्यास का इम्तिहान देना होगा। हुसैन ने कहा नाना मैं वादा करता हूं कि मैं दे दूंगा। फिर रसूल ने कहा कि बेटा तुम्हारे बच्चे तुम्हारे हाथों में जिबा हो जाएंगे। तो कहा नाना मैं वादा करता हूं। तो कहा तुम्हारे भाई खत्म कर दिए जाएंगे। नाना मैं वादा करता हूं सबर करूंगा। उसके बाद कहा कि तुम्हारा जवान बेटा तुम्हारे सामने एरिया लगा के खत्म हो जाएगा। तो कहा नाना मैं सबर कर लूंगा। फिर अल्लाह के रसूल ने कहा कि बेटा जब पूरा घर लूट जाएगा तो तुम्हारे सूखे गले पे खंजर चल जाएगा। कहा नाना मुझे मालूम मैं वादा करता हूं मैं सबर कर लूंगा। अब तक हुसैन हर चीज पे कहते जा रहे थे मैं वादा कर रहा मैं सबर कर लूंगा। अब रसूल ने रुक हुसैन तुम्हारी शहादत के बाद तुम्हारी बहनों के सरों से चादरें छीनी जाएंगी। आहिस्ता नहीं रोना आज तकल्लुफ से नहीं रोना तकल्लुफ से नहीं रोना आज तकल्लुफ से रोने की रात नहीं है दोस्तों। रसूल ने कहा कि बेटा तुम्हारी शहादत के बाद तुम्हारी बहनों के सरों से चादर छीनी जाएगी। अब तक हुसैन वादा कर रहे थे अब सर को झुका के बैठ गए अब वादा नहीं करते। रिवायत का जुमला है कि 3 या 4 साल की छोटी सी शहजादी आगे बढ़ी हुसैन के शाने पे हाथ रखा रख के काम मा जाए वादा कर लो जैनब मौजूद है क्या भैया वादा कर लो जैनब मौजूद है। उस वक्त हुसैन ने वादा किया अब शहजादी हुसैन से वादा करवा के शहजादी ने रसूल से कुछ नहीं कहा अपनी मां से कुछ नहीं कहा हसन और हुसैन भाइयों से कुछ नहीं कहा छोटी सी बच्ची पलटी अपने बाप की तरफ मौला की तरफ पलटी बेटी ने अपने छोटे छोटे हाथों को बाप के गले में डाला डाल के कहा बाबा आप मुझसे एक वादा करें। बाबा अली ने रोते हुए कहा बेटी क्या चाहती कहा बाबा एक वादा करो जब भी तुम्हारी बेटी तुमको पुकारे मदद को जरूर आना। कहा बाबा जब तक जब भी जैनब पुकारे अपनी बेटी की मदद को आना। अली रोने लगे कहा बेटी जब पुकारोगी मैं आऊंगा। अजीज और जैनब ने मदीने में नहीं पुकारा करबला पहुंची नहीं पुकारा आशूरे को हुसैन जिबा हो गए नहीं पुकारा शामे गरीबा मौला आ गए लेकिन जैनब ने नहीं पुकारा। सैदानी कूफे में आ गई कूफे में भी नहीं पुकारा। आपने कितनी आसानी से सुन लिया जैनब कूफे में आ गई। आपको मालूम है ये कूफा जब मौला की जाहिरी हुकूमत थी और औरतों ने आके अली से कहा था कि मौला हम आपकी बेटी शहजादी जैनब की ज्यारत करना चाहते तो उस वक्त अली ने कहा था सुनो एक एक करके जाना मेरी बेटी को हुजूम पसंद नहीं है। यही कूफा था शिम तारुफ करा रहा था हाजे ही जैनब हाजे ही उम्मत। अजीजो जब मौला की जाहिरी हुकूमत में अली कूफा आए तो इमाम हसन से कहा था मौला ने कि बेटा सैदानियों को लेके बाद में आना और रात में आना। जब रात में बाद में हसन बीबियों को लेकर मदीने से आए तो बेरून खाफे कूफा खाफेला रोका गया। अली को इतला दी गई रात का वक्त था मौला अली खुश है जबार है बीबी जैनब के अमारी के करीब आई और अमारी के साथ बाप चलने लगा बेटी के चलते चलते जब कूफे का दरवाजा आया अली ने कहा बेटी जैनब देखो ये कूफे का दरवाजा है। शहर में दाखिल हुए पूरा बाजार बंद था अली ने कहा बेटी ये कूफे का बाजार है तो जैनब ने कहा बाबा आप मुझे क्यों बता रहे। तो उस वक्त अली ने कहा बेटी एक दिन आएगा तुम इसी दरवाजे से जाओगी यही बाजार से जाओगी। काफिले को लेकर जैनब शाम पहुंची अली को नहीं पुकारा बाजार से गुजरी आज भी वो बाजार मौजूद है। जब भी ज्यारत को जाना अल्लाह ज्यारत नसीब हो जब भी जाना निगाहों को नीची करके जाना। अजीजो जब वो बाजार खत्म होता है वहां एक दरवाजा साफ कहते वहां जैनब 12 घंटे आज की रात खड़ी रही इसलिए कि दरबार सजाया जा रहा था। अजीजों कल की सुबह जब आई दरबार में जाने का वक्त आया
शहजादी ने दरबार पे निगाह डाली और कहा कि मैं दरबार में नहीं जाऊंगी। बीबी बैठ गई, कनीजे आके बैठ गई, शिमिन ने आके चौथे इमाम से कहा कि चल के अपनी फूफी से कहो दरबार में चले। इमाम ने भी आके ये नहीं कहा कि फूफी अम्मा दरबार में चलिए, बल्कि कहा फूफी अम्मा जरा बाबा के सर की तरफ देखिए। अब जो ज़ैनब ने सर को उठाया, हुसैन की आंखों में आंसू थे। ज़ैनब तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकती, ज़ैनब दरबार में चली जाएगी। उस वक्त शहजादी ने सीधी जानिब देखा, नजफ का रुख किया, कहा बाबा आपकी बेटी दरबार में जा रही, बाबा ज़ैनब की मदद करे। अजीज़ो शहर कहता है कि कह दे कोई अली से ये दारुल सलाम में ज़ैनब का दाखिला हुआ दरबार आम में। परवरदिगार मेरी शहजादी का वास्ता, हमारे नासुओं को कबूल कर ले। सब मिल के आमीन बोलिए। परवरदिगार मेरी शहजादी का वास्ता, हमारी इस मजलिस को कबूल फरमा ले, हमारे पुरसे को कबूल कर ले। परवरदिगार दुनिया भर में जहां जहां आजादारी हो रही है उसकी हिफाजत फरमा, हमारे अजा खानों की हिफाजत फरमा, परचम इस्लाम को सरबलंद फरमा, दुश्मनान आजादारी को नीस्त व नाबूद कर दे। दुनिया भर में जहां जहां मेरे इमाम के चाहने वाले हैं उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। हमको सादत दे कि हम ज्यादा से ज्यादा अपने मजलूम का जिक्र करें, और जब भी अपने गरीब इमाम का जिक्र करें